Hello, hello, hello. Yes. No, no, no. Don't go inside. Yeah, yes, yes. No. ओके आप आ गए मेरे पास किधर हो भाई दिखाओ मुझे किधर मेरे पीछे बैठ के हाँ हाँ ऊपर आ जाओ आ जाओ पीछे यस आ जाओ ठीक है ना है क्या हो रहा है कोई बातें करनी है आज को मैसेज देने हैं अपने हाँ भाई दूसरा भी आ गया आप भी आ जाओ ऊपर आ जाओ भाई सामने आओ दोनों सामने आओ ना हाँ? पीछे पीछे क्यों बैठे हो हाँ आ जाओ भाई इधर आओ सामने आओ भाई बच्चे हेलो ठीक है ना हाँ ऐसे ऐसे ये नाइस हो गया ना ये नाइस हो गया प्यारा सीन हो गया ना है अच्छा कोई मैसेज कोई बात करनी है हाँ कैसे ठीक है लावली लावली हाँ नहीं नहीं वापस आ जाओ बच्चे आ जाओ बच्चा आ जाओ बच्चा आ जाओ इधर ही आओ वापस आ जाओ चलो बातें करते हैं ना ठीक है ना आज खाना वगैरह खाया ऐसे ऐसे वेरी नाइस माशाल्लाह गुड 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 ठीक है चले बाहर चले आज आपको बाहर लेके चले लेकिन बाहर आपको लेके को कैसे जाऊँ आप उड़ जाओगे ना फिर हैं वो वैसे भी वो क्या कहते हैं वो तोता चश्मे वाली बात कहीं मुझसे ना हो जाए ना फिर तो इसलिए हम इधर ही बात करेंगे ठीक है ना यहाँ पे मज़े से बातें करें चलो कुछ बोलो कुछ बताओ ना हाँ किधर जाना है ओ क्या है चलो ठीक है शाबाश शाबाश आ जाओ बच्चे चलो आ जाओ कम ऑन आउट चलो आ जाओ ना आ जाओ नहीं बाहर आओ चलो आ जाओ हाँ दोनों चले गए क्यों भाई क्यों छोड़ के जा रहे हो मैं इधर ही हूँ आपके पास हाँ ठीक है लवली लवली माशाल्लाह जी माशाल्लाह